अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खुश होंगे। अल्लाह ताला आपको ऐसे हमेशा आबाद रखें। तो जी, आज हम आए हैं बहुत ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। झटपट बनने वाली चाय बनाएंगे आज। वो भी बनाएंगे हम माइक्रोवेव ओवन में। ठीक है जी। इतनी 2 मिनट के अंदर चाय रेडी होगी और इतनी परफेक्ट और मज़ेदार होगी ना कि आप कहेंगे तो यार ये तो चूल्हे से भी बनाई हुई मज़ेदार लग रही है चाय। इस टाइम बजे हैं रात के 4 और आपके भाई का दिल किया चाय पीने को, तो फिर हमने कहा जी फटाफट से चलते हैं किचन में और बनाते हैं अवन में चाय और साथ साथ अपने व्यूवर्स को भी बताते हैं। अच्छा जी, अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो आपने लाइक शेयर और साथ साथ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना है। बेल आइकन के बटन को भी दबाना है ताकि आने वाली तमाम ऐसी रेसिपीज़ आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो वही जिस पे हम चाय बनाते हैं, जिस तरह से जिस रूटीन में चाय वाली पत्ती, चीनी और दूध, 1 कप दूध है। अच्छा, इसके लिए ना आप कुछ लोग ना माइक्रोवेव के लिए शीशे के बर्तन यूज़ करते हैं, कुछ लोग पत्थर के बर्तन यूज़ करते हैं। अच्छा, मेरा जो माइक्रोवेव ओवन है ये प्लास्टिक का जो है ना ये प्रूफ है, इसमें कोई वो बीमारी वगैरह नहीं होगी क्योंकि ये बेकिंग में भी है और उसमें भी है। अगर आपके माइक्रोवेव में इस तरह का कोई इशू है तो आप पत्थर में, शीशे में, जिस तरह जो भी आप बर्तन माइक्रोवेव के लिए यूज़ करते हैं आप वो ले सकते हैं। अच्छा जी, ये 1 कप था। तो ये देखें, मैंने ये चाय बनाने के लिए एक स्पेशल बाउल रखा हुआ है, तो इसके अंदर मैं दूध डाल लेती हूँ। 1 कप मेरा दूध हो गया। अब इसमें चाय की पत्ती और चीनी ऐड करेंगे। चाय की पत्ती और चीनी कितनी जाएगी? जितनी मामूल में आप उसमें बनाते हैं ना चूल्हे के ऊपर जिस तरह चीनी और वो डालते हैं, उसी तरह आपने इसमें भी वही चीज़ें डालनी है। अच्छा, कुछ लोग इलायची वाली चाय पीना पसंद करते हैं, वो इलायची तोड़ के डाल सकते हैं। जिस तरह से आप चाय पीना पसंद करते हैं आपने वो सारे काम कर लेने हैं। लेकिन यहाँ पे मैं इसमें ऐड कर दूँगी चाय वाली पत्ती 1 चम्मच, जितनी मैं डाल दूँ, और साथ ही साथ जाएगी इसमें चीनी, ये छोटा 1 चम्मच, ये क्या जी हमारा दूसरा चम्मच। ठीक है जी। अब हम क्या करेंगे, इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके के साथ कर लेंगे मिक्स। वीडियो थोड़ी लंबी होगी लेकिन चाय बनेगी सिर्फ 2 मिनट के अंदर। तो हम आपके लिए अच्छे अच्छे आइडियाज़ लेके आते हैं, अच्छी अच्छी वीडियो लेके आते हैं। सिर्फ आपका काम ये है कि आपने करना है जी हमें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को भी दबा दिया करें ताकि थोड़ी सी हौसला अफजाई हो सके और सपोर्ट कर दिया करें। आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। ठीक है नहीं जी, मैंने चीज़ों को कर लिया अच्छे तरीके के साथ मिक्स। आपने इतना मिक्स करना है कि चीनी घुल मिल जाए। तो जी मैंने इसको अच्छे तरीके के साथ मिक्स कर लिया। अपने माइक्रोवेव ओवन को खोलते हैं, इसको रखते हैं अंदर। नहीं जी, मैंने इसके अंदर रख दिया बाउल। अब हम करेंगे इसको बंद, माइक्रोवेव करेंगे स्टार्ट, टाइम सेट करेंगे। 2 मिनट का टाइम स्टार्ट हो गया। अच्छा, साथ साथ यहाँ पे मैं आपसे एक बात करना, कुछ लोग क्या करते हैं कहवे वाली चाय पीना पसंद करते हैं कि पहले कहवा बनाते हैं। आप पानी के अंदर पत्ती डाल के जिस तरह से आप चाय बनाते हैं आप वो भी इसके अंदर इसी तरह 2 मिनट पकाएंगे कहवे को, कि अच्छे तरीके के साथ बॉयल मारते हैं। अब अच्छा, ओवन की ना डिफरेंट डिफरेंट टाइमिंग होगी, कुछ में 2 मिनट में बन जाएगी, कुछ में 1.5 मिनट में, कुछ में 2.5 मिनट में। लेकिन 2.5 मिनट से ऊपर नहीं आपने जाना, आपकी चाय अंदर उबल जाएगी और ओवन वगैरह गंदा कर देगी। तो आपने टाइमिंग देख लेनी है। एक बार तो आप पहले आपने 1.5 मिनट लगाना है। अगर ना बने तो फिर आपने 2 मिनट लगा देना, फिर भी ना बने 2.5 मिनट। ठीक है जी, इस तरह से आपने टाइमिंग को परफेक्ट कर लेना है। और क्या नाम लेते हैं, मैं अक्सर इसमें बना रही हूँ तो इसलिए मेरा टाइम परफेक्ट है। आप देख सकते हैं कि अंदर हमारी चाय मज़ेदार सी रेडी हो रही है। तो जैसे इसका टाइम 1 मिनट गुजर भी गया है, जैसे इसका टाइम पूरा होता है तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ और इसको फिर डाल के भी दिखाते हैं कि जी देखिए परफेक्ट तरीके के साथ हमारी चाय जो है वो बन के रेडी हुई है। ये जी टाइम हमारा होने लगा पूरा कह रही है। माइक्रोवेव करेंगे बंद और ये देखिए जी माशाल्लाह से ज़बरदस्त सी हमारी चाय जो है आप देख रहे हैं धुएंधार मज़ेदार सी बन के रेडी हो चुकी है। ठीक है जी। अब बहुत ही ये गर्म होता है, ये देखें
क्योंकि इसके अंदर पूरी पकी होती है। तो इस वजह से आपने इसको किसी कैचर की मदद से या किसी ऐसी चीज़ की मदद से उठाना है ताकि आपके हाथ ना जलें। ठीक है, एक मरतबा करेंगे हम चम्मच से मिक्स ताकि जो चीनी पत्ती वगैरह नीचे बैठी हो। माशाल्लाह कितना परफेक्ट ज़बरदस्त सा कलर आ गया है। ठीक है जी, तो अब डाल के दिखाती हूँ आपको। ले जी, मैंने दूध पत्ती बनाई है, आप चाय बनाए हैं जिस तरह से मर्ज़ी से। इसमें माशाल्लाह आप देख सकते हैं। माशाल्लाह जी, सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला की कुदरत। और आप देख सकते हैं कि कितनी ज़बरदस्ती हमारी चाय बन के रेडी हुई है। ये थोड़ी सी पत्ती ऊपर है, इसको रिमूव करके आपको दिखाती हूँ। नहीं जी, माशाल्लाह आप देख सकते हैं। और ज़बरदस्ती हमारी चाय बन के हो गई रेडी। उम्मीद करती हूँ आपको आज की रेसिपी पसंद आएगी। ऐसी मज़ीद रेसिपीज़ देखने के लिए आपने ना कर लेना सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को भी दबाना। इंशाल्लाह कॉफ़ी बनाना भी माइक्रोवेव में सिखाऊंगी। इंशाल्लाह बहुत सी ऐसी रेसिपीज़ आती जाएंगी। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपने मुझे दुआ में याद रखना है। अल्लाह हाफ़िज़।